हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे चिकन कबाब। इसके लिए हमें ये इंग्रेडिएंट्स चाहिए। यहाँ पे मैंने 400 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है, इसको धो के रख दिया है। और यहाँ पे कुछ धनिया के पत्ते, पुदीना के पत्ते, 1 टेबलस्पून घी, 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 2 मीडियम साइज का कटा हुआ प्याज, लाल मिर्च का पाउडर 1 चम्मच और जीरा धनिया 1 चम्मच, बेसन का पाउडर 2 चम्मच और नींबू का रस 1 चम्मच। हम इसी तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में चिकन को काट लेंगे, उसको ग्राइंड कर देंगे। इसमें कोई पानी रहना नहीं चाहिए, इसको अच्छे से ग्राइंड करेंगे। और यहाँ पे मैंने धनिया, पुदीना, प्याज, हरी मिर्च को पेस्ट कर लेंगे। अब एक कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें बेसन हम ऐड करके उसको 2 मिनट तक रोस्ट करेंगे। और जीरा और धनिया के साथ भी इसे रोस्ट करेंगे। इसको अच्छे से कूट लेंगे। अभी हम एक बॉल में चिकन ले लेंगे। अभी कीमा चिकन बन गया है। इसमें जो हमने पेस्ट बनाया था उसको ऐड करेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। कुटा हुआ धनिया और जीरा को ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने 1 चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर लिया है, इसको भी ऐड करेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट 1 चम्मच नींबू का रस भी ऐड करेंगे इसमें, और 1 चम्मच घी। ये दोनों इसमें टेस्ट एनहांसर है। यहाँ पे मैंने बेसन लिया है जो रोस्ट किया हुआ, इसको भी ऐड करेंगे। ये कबाब को अच्छे से बाइंड करेगा। और लास्टली नमक स्वाद अनुसार हम इसमें ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ऐसे ही फाइन मिक्सचर बनेगा कबाब के लिए। अभी इसको हम 2-3 घंटा ऐसे ही रख देंगे, इसमें मसाला अच्छे से मिल जाएगा। मैंने यहाँ पे एक स्ट्रॉ लिया है, इसके हेल्प से कबाब का शेप देंगे। थोड़ा सा तेल लेके इसको ऐसे ही हम शेप में रखेंगे। हाथों की हेल्प से धीरे धीरे करके इसको ऐसे ही शेप देंगे हम। ऐसे ही शेप से क्या होता है ना, ये जल्दी से पक जाता है, इसका अंदर तक भी पकता है। इसको धीरे से निकालेंगे, इसको ज्यादा प्रेस नहीं करेंगे। इसे ही करके सारे कबाब बना लेंगे। मैंने यहाँ पे 6-7 कबाब बनाया है। 400 ग्राम से आप 15 से 20 कबाब बना सकते हो। यहाँ पे कढ़ाई गरम करेंगे, इसमें तेल ऐड करेंगे और कबाब को अभी फ्राई करेंगे, वो भी लो फ्लेम में। हाई फ्लेम रखने से वो अच्छे से नहीं पकेगा। ये देखिए, गोल्डन ब्राउन होने के बाद इसको हम निकाल लेंगे। ये हमारा कबाब बन गया है।
अभी यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नींबू का रस ऐड किया है और थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड किया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल और लाइक करना मत भूलना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।